क्या आपने कभी पानी का बवंडर देखा है? इसका नाम है वाटर स्पाउट। ये एक रोटेटिंग एयर कॉलम होता है जो पानी के ऊपर बनता है और ये एक फनल शेप्ड क्लाउड की तरह दिखता है जो नीचे पानी को टच करता है और ऊपर बादल से जुड़ा होता है। वाटर स्पाउट्स दो टाइप के होते हैं, पहला फेयर वेदर वाटर स्पाउट और दूसरा टॉर्नाडिक वाटर स्पाउट। फेयर वेदर वाटर स्पाउट्स तब बनते हैं जब वेदर काम और नॉन स्टॉर्मी होता है। ये यूजुअली क्यूमुलस क्लाउड्स के बेस और पानी के सरफेस के बीच बनता है और ये वीक और शॉर्ट लिव्ड होते हैं। वहीं दूसरी तरफ टॉर्नाडिक वाटर स्पाउट्स एक्चुअल टॉर्नाडोज होते हैं जो पानी के ऊपर बनते हैं। ये सीवियर थंडरस्टॉर्म्स के दौरान बनते हैं और काफी ज्यादा डिस्ट्रक्टिव हो सकते हैं। हालांकि ये वाटर स्पाउट्स इंडिया में बहुत ही रेयर है, लेकिन ओवर द इयर्स कुछ केसेस फिर भी रिपोर्ट हुए हैं। तमिलनाडु के मंदापम और कुलसाई बीच पर वाटर स्पाउट्स देखे गए। केरला के कोझिकोडे, कोथामंगलम, उठाटुकुलम, शंकुमुखम और वेली में भी वाटर स्पाउट्स रिपोर्ट हुए। मध्य प्रदेश के सीधी में देवरी डैम और महाराष्ट्र के मुंबई कोस्ट और तेलंगाना के रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट में मंजिरा रिवर में भी ये फैसिनेटिंग फिनोमेनन देखा गया है।